एक्सप्लेन करके आप कभी किसी को समझा नहीं सकते, उनका माइंडसेट बदल नहीं सकते। जिसने आपके बारे में जो राय बना ली वो उसी पर ही रहेगा। सारा खेल यहाँ अपनी मानसिकता का है। कोई समझे ना समझे, हम उनको समझाने भी नहीं जाते। जिसकी जैसी मानसिकता है वो आपको वैसे ही समझेगा। उसके लिए आप बुरे हो तो बुरे हो, उसके लिए अच्छे हो तो अच्छे हो। इसलिए अच्छा ये है कि आप